तो हेलो दोस्तों, जो आज बनाते हैं अपन राजमा छोले की सब्जी। और ये रेसिपी राजस्थानी स्टाइल की सबसे ज़्यादा मस्त रेसिपी होगी। आप इसको ज़रूर से फॉलो करना और वीडियो तो को उसके लिए एक लाइक जार में लेना अपन लहसुन, अदरक, प्याज और अदरक थोड़ी सी। उसके बाद पेस्ट बनाने के बाद लेना 2 स्पून ऑयल के। उसके बाद डालना जीरा और जीरा के डालने में बड़ी इलायची डालना, फिर हींग डालना, फिर उस पेस्ट को यहाँ पे डाल देना और फिर जितने मसाले उसको सबके यहाँ डाल देना, मिक्स कर देना इसको। और मिक्स करने के बाद जो पेस्ट था उसको इसके अंदर डाल देना और फिर डालना टोमेटो की प्यूरी। और टोमेटो की प्यूरी के डालने के बाद स्वाद अनुसार नमक डाल देना और बस उसके बाद इसको ढक के रख देना 10-15 मिनट के लिए। उसके बाद हम डाल देंगे अपने छोले वाले बॉयल हुए छोले सारे के सारे और बस हमारी सब्जी उबल के रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे डाल देना गरम मसाला और डाल देना कस्तूरी मेथी और डाल देना स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए लास्ट में डाल देना धनिया। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो एंजॉय, खाओ, खिलाओ, खुश हो। बाय, टाटा।